क्लास फर्स्ट सब्जेक्ट इंग्लिश टॉपिक लेटर्स एंड देयर साउंड्स। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, होप कि आप ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, क्योंकि हम ये लेटर्स पढ़ रहे हैं और उनके साउंड्स पढ़ रहे हैं। तो कल मैंने आपको एन तक जो लेटर्स हैं उनके साउंड्स बोली। थोड़ा सा मैं रिकैप्चुलेट कराऊंगी। देखिए, ये है एच, एच फॉर हॉर्स, एच फॉर हाउस, एच फॉर हैन। एच की साउंड क्या निकलती है? ह ह ह। यहाँ पर है आई, आई की साउंड निकलती है ए, एच वर्म, आई फॉर इंच वर्म, आई फॉर इंक पॉट, आई फॉर इग्लू। इसी तरह से जे, जे कैपिटल जे और स्मॉल जे, ये है जे फॉर जग, जे फॉर जोकर, जे फॉर जेली। ये है के, कैपिटल के और स्मॉल के फॉर की, के फॉर काइट, के फॉर कंगारू। शाबाश। उसके बाद है एल, एल ये है कैपिटल एल और ये है स्मॉल एल। एल फॉर लीफ, एल फॉर लॉइन, एल फॉर लॉलीपॉप। अब इसके रिलेटेड एक टास्क है। देखिए, यहाँ पर टास्क है, यहाँ पर आपको पिक्चर्स दी है, यहाँ पर लेटर्स है, उन लेटर्स के साथ इन पिक्चर्स को मिलाना है। देखिए, पॉइंट टू द पिक्चर्स बिगनिंग विद द गिवन देयर लेटर साउंड। ये पेज नंबर 9 पे है आपका ये टास्क। ये क्या है, इसको आप पहचान, ये जोकर है। जोकर किससे आता है? ज, ज, जे फॉर जोकर। अब जे के साथ इसको आप मिलाएंगे ऐसे अपनी बुक पे। इसी तरह से ये ग्रेपस है, ग्रेपस की साउंड क्या निकलती है? ग, ग, जी फॉर ग्रेपस, ये है जी। इसी तरह से के फॉर काइट, ये है के फॉर काइट। इसी तरह से इग्लू, इग्लू, आई फॉर इग्लू, ए शाबाश। इसी तरह से लीफ, लीफ किससे आता है? एल से, ल, एल फॉर लीफ, बिल्कुल ऐसे ही आप मिलाएंगे। हाउस, ये है हाउस, हाउस किससे आता है? एच, एच फॉर हाउस, ह। अब आगे चलते हम। ये है मैंगो, हम सॉरी एम, एम हमने कल पढ़ा। एम फॉर मैंगो, मम, एम फॉर मंकी, एम फॉर मैंगो, एम फॉर मैट। इसी तरह से एन, कैपिटल एन और स्मॉल एन, एन फॉर नोज, एन फॉर नेस्ट, एन फॉर नीडल। आज क्या करेंगे हम? आज ओह, ओह के जो उसकी साउंड्स और उसके वर्ड्स पढ़ेंगे। ओह, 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 ओ फॉर ऑरेंज, ओ फॉर ऑस्ट्रिच, ओ फॉर ऑक्टोपस। तो ये आप घर में लिखेंगे फिर से आज इसका पेज। एम, कैपिटल एम, कैपिटल एन, बिल्कुल ऐसे जैसे मैं आपको बार बार लिखा रही हूँ। एन और ओ, इन 3 लेटर्स की आप घर में प्रैक्टिस करेंगे। एम, एन, ओ, कैपिटल एम, कैपिटल एन, कैपिटल ओ, ये है स्मॉल एम, स्मॉल एन, स्मॉल ओ। शाबाश। ये आप घर में आज करेंगे, इसका पेज भी लिखेंगे और अपनी बुक पे जो मैंने आपके साउंड्स पढ़े और वर्ड्स हमने पढ़े, इनकी प्रैक्टिस करेंगे आप। कल इंशाल्लाह मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, थैंक यू।